मुझे पता है आप अपनी वीडियोस के लिए साउंड, म्यूजिक, फुटेज ये सब ढूंढते रहते हो जिससे आपकी वीडियो प्रोफेशनल बन जाए। बट आपको एक ऐसी वेबसाइट या एप्लीकेशन के बारे में नहीं पता है जिसकी मदद से आप लोग फ्री में ये सब चीजें डाउनलोड कर सकते। वीडियो को सेव कर लो, मैं आप लोगों के लिए बताता हूँ। आप किस वेबसाइट के अंदर चले जाना है एंड यहाँ पर आप लोग म्यूजिक, साउंड, फुटेज डाउनलोड कर सकते हो और आप अपनी वीडियो के लिए इन फोटोज, म्यूजिक, साउंड को यूज कर सकते हो। ऐसे में आपकी वीडियो प्रोफेशनल बन जाएगी। ऐसे टिप्स एंड ट्रिक जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब या इंस्टाग्राम पर देख रहे हो तो फॉलो जरूर।